ये सामने वाला पीक जो है, पता नहीं क्या नाम है इसका, बहुत अच्छा लग रहा है। इसके पीछे बर्फ़ पड़ा है, उसके ऊपर में कोई और है, पता नहीं क्या नाम है इसका, उसका भी नाम नहीं पता है। पूछूं किससे, कोई नहीं है। तरुण भाई बहुत पीछे रह गए हैं, जयपुर वाले तरुण शर्मा। गाइड भाई साहब का भी कोई पता नहीं है। अब मैं अकेला हूँ, सकता हूँ, बजा सकता हूँ, नाच भी सकता हूँ, कुछ भी। ऐसा लग रहा है इसको जाके हक कर लूँ, इस वाले को। इट्स लाइक इट्स कॉलिंग मी। I'm emotional now, very emotional. I am happy, really, बहुत खुश, बहुत खुश। ये जगह मैं बचपन से आना चाहता था, गौमुख। आज मैं गौमुख जा रहा हूँ। अरे देखा ना है रे, सोचा ना है रे, रख दी निशाने पे जान। हर कदमों में तेरे निकले मेरा दम है, बस यही अरमां। हर देखा ना है रे, सोचा ना है रे, अरे रख दी निशाने पे जान। ला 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 ला, कदमों में तेरे निकले मेरा दम है, बस यही अरमां। ये माँ गंगा नीचे छनर छनर, ये आवाज़ आ रही है, देखो, छन छन छन। हाँ, ये इस तरह की ट्रैकिंग करती रहनी चाहिए। अपनी खुद की कैपेबिलिटीज़, खुद की स्ट्रेंथ्स पता चलती है। अपना गाइड है ललित, वो पीछे है। वो बैग मुझसे मांग रहा था, मैंने इसीलिए नहीं दिया बैग उसको, खुद जाऊंगा। देखते हैं कहाँ तक जाते हैं, क्या कैपेबिलिटीज़ हैं, क्या स्ट्रेंथ है, पता चले आज। और ट्रैकिंग स्टिक भी उसने मुझे दिया था, वो मैंने वापस कर दिया उसको, नहीं चाहिए अभी, अभी ज़रूरत भी नहीं है, मुझे तो नहीं है। मस्त मस्त नज़ारे। अरे घर से चले खा के कसम, और पीछा ना छोड़ेंगे हम, सर पे कफन बांधे हुए आया दीवाना यहाँ। अरे घर से चले खा के कसम, छोड़ेंगे पीछा न हम, सर पे कफन बांधे हुए। ये जो पेड़ है ना,
ये भोजपत्र के पेड़ हैं। आई एम 99% श्योर ऑफ इट। एक्चुअली गाइड ने पीछे बताया था उन पे तो पत्ते थे, इन पे पत्ते नहीं हैं, बट ये लगे ऐसे ही हैं। वही वाइट, इनकी जो स्किन है पूरी वाइट है। अभी सीन क्या है ना पता है, यहाँ पे अभी आप अकेले जा रहे हो, ठीक है ना, और इस तरीके का छोटा छोटा जंगल, मतलब बड़ा जंगल नहीं है, छोटा सा जंगल टाइप का है, सूखे पेड़ हैं, और ये कभी कभी ऐसी आवाज़ कर देते हैं ना कि जैसे बंदर करता है, कभी कभी ये लंगूर कर देता है या कुछ और भी करता है। तो अभी तो मुझे पता चल गया है कि ये पेड़ ही हैं जो डराने की कोशिश कर रहे हैं। बहुत तेज़, मतलब बहुत तेज़। एक ग्रुप हमसे आगे गया था लगभग 1 घंटा पहले, लेकिन हम लोगों का क्या है, हम रुकते रुकाते आ रहे हैं। चीड़वासा से पहले ही 2 बार बैठ लिए। एक बार चीड़वासा से 100 कदम पहले बैठ के चीड़वासा आ गया, वहाँ पे पराठे पेल दिया। बाद में पता चला चिड़वासा का बोर्ड तो आगे लगा हुआ है, वहाँ अपने तरुण शर्मा भाई फैल गए, बोले चाय पी के चलेंगे। चाय क्या कॉफ़ी पी ली। अरे बाप रे, ये वाला सीन है क्या, वो बोल्डर वाला क्या? यहाँ से जल्दी निकलना मेरे लिए ठीक रहेगा, अब मैं अकेला हूँ। चलो, जिसका कोई नहीं उसका भोले बाबा है यारो, ये मैं नहीं कहता भाई। यहाँ पे 2 रास्ते कट रहे हैं और मुझे समझ में नहीं आ रहा है मुझे कौन से रास्ते से जाना चाहिए। अगर मैं नीचे वाले से चला जाता हूँ, यहाँ और अभी क्या हुआ है, जस्ट अभी ज़मीन में ना थोड़ा सा कंपन सा हुआ है, तो मैं इससे निकल जाता हूँ। अभी अब मुझे पता चला है या ऊपर कहीं कुछ गिरा है।
अभी गाइड थोड़ी देर पहले बोल रहा था कि ऊपर से वो धुआं टाइप का उठ रहा है ना, वो तपोवन में ऊपर कहीं वो ग्लेशियर टूट रहा है, तो उसकी आवाज़ भी नीचे तक आ जाती है, कभी कभी कंपन उसका हो जाता है। तो ऐसे ही मुझे हल्का सा महसूस हुआ, बहुत हल्का सा, जब मैं इस ब्रिज के ऊपर था। और ऐसे कंपनों से ये जो पीछे दिख रहा है ना, ये टूटती हैं और टूट के नीचे आती हैं। रास्ते में कोई हो, ये मिट्टी कच्चा पहाड़ है और उसके अंदर पत्थर घुसे हैं, ये उठ जा रहा है, पता नहीं यार क्या है, ये दीमक की बॉम्बिया टाइप का होता है, उस तरीके का बना हुआ है। और उस तरीके कंपन होगा तो हिलेगा, ये पत्थर हैं फिर जो आएंगे ऊपर से, और रास्ते में कोई तो उसके लिए खतरा है। फिर ऐसे टाइम पे मतलब यही है कि बस जल्दी से निकला जाए उस जगह से, जितना जल्दी हो सके, और देख करके। इसीलिए शायद यहाँ पे गाइड होना या कोई दूसरा बंदा होना साथ में ज़रूरी है। चलो अब हम आ तो गए हैं, सांस भी चढ़ ही रहा है यार। ये गंगा तुलसी, हाँ बड़ी अच्छी खुशबू है। ओह, आगे नाला है, ठीक है, देखकर सावधानी पूर्वक चलें। गढ़वाल वालों का ये बड़े पेंटिंग एरिया किया हुआ है, लगाने की जरूरत नहीं है, पत्थर इतने बड़े बड़े हैं। अभी मैं यहाँ पे किसी एक आदमी को मिस कर रहा हूँ, तो वो कौन है? आयुष। वो होता था तो मुझे साथ में साथ ये बताता रहता था कि ये पेड़ किस चीज़ का है, ठीक है ना, वो झाड़ी किस चीज़ की है, कोई फल लग रहा है तो वो किस चीज़ का है। अब मैं उसे बहुत ज़्यादा मिस कर रहा हूँ यहाँ पे। केदारनाथ में हम लोग साथ गए थे, बड़ा मज़ा आया था। दूसरी चीज़, वो चलने में भी ठीक है, गढ़वाल ये तो चलने में भी ठीक है, मुझे ही थोड़ा सा टाइट होना पड़ता है उसके साथ चलने में। खैर, मिस यू ब्रदर टू मच, आई विश यू आज हियर। हाँ चलो, देखो आदमी अकेला आता है, अकेला जाता है, तो यहाँ भी अकेला ही सही। पीछे मैं थक गया था बहुत ज़्यादा। यहाँ पत्थर ही पत्थर है, देखो भाई, पत्थर कहाँ से आते होंगे? इस ग्लेशियर से। ऊपर देखो पहाड़ पे बर्फ़ जमी हुई है, ये पानी के साथ बह के किसी टाइम में आए होंगे, आते होंगे। यहाँ तो क्रेशर लगा देना, चलो क्रेशर लगेगा तो कहीं गंद फैल जाएगी। तो धन पशु, पानी पानी साफ एकदम, बट बहुत ठंडा। अब ये फिर एक स्ट्रेच है, थोड़ा ऊंचा सा, टाइट सा है, लेकिन मैं जाऊंगा। मैं इससे चढ़ गया हूँ, दूर दूर ना तो गाइड कहीं दिखाई दे रहा है और ना ही अपने सर्वाइवर। दो लड़के और पीछे मैंने छोड़ दिया। मुझे ये समझ में नहीं आ रहा मैं रुकूं या चलूं। सांस तो मुझे भी चढ़ ही रहा है, लेकिन यहाँ देखो, अगर मैं यहाँ से नीचे फिसल दूँ तो सीधा वहाँ जाकर रुकूंगा और वहाँ जा कर के गंगा किनारे किनारे जा सकता हूँ। लेकिन ये ना, ये रिस्की इसलिए रहेगा कि नीचे तो चले जाएंगे, बाद में ऊपर कैसे जाएंगे पता। वहाँ पे वहीं से मैं सिर्फ ये सोचता हुआ चल रहा हूँ कि अगर हम नीचे नीचे आते, मतलब पानी के साथ साथ,
पत्थरों से चलना पड़ता, पत्थरों के ऊपर से, लेकिन मेरे को लग रहा है और मज़ा आता है और अच्छा लगता है पानी के साथ साथ, गंगा जी के साथ साथ चलना वो ज़्यादा अच्छा लगता है। हाँ ये बात हो रही है कि टखना टूट जाता है। जिस तरीके से हम वीडियो बनाता हूँ मैं चल रहा हूँ ना, तो टखना टूटना लाजमी था वहाँ चलने का, मतलब ये वीडियो, लेकिन रास्ता तो ऐसा नहीं कि नहीं आया जा सकता। हाँ वहाँ से चला जा सकता है, बहुत मुश्किल होगा फिर वापस आना। आगे देखूँगा कहीं से अगर उठ जाए। ओ भाई तरुण शर्मा कहाँ है तू? ओ अच्छा वो दिख रहा वो पेड़ के पास, वो पेड़ के पास अभी वो बैठे हुए हैं वहाँ पे खड़े हुए हैं। आ जाओ यार आ जाओ, मैं चल रहा हूँ आगे। ऑनेस्टली मुझे अभी कुछ भी दिक्कत नहीं नज़र आ रही है। मुझे दिक्कत नज़र आई जब गंगोत्री से मतलब टेंपल से और ऊपर चढ़े थे सीढ़ियों से, तो वहाँ पे मुझे लगा था कि भाई तू वापस चल, तेरे से नहीं हो पाएगा। सीढ़ियों से जब आए थे जैसे ही सीढ़ियाँ ख़त्म हुई अपन बन गए फिरने का। अरे ये आ गया अपने वाला पहाड़ फिर दोबारा से आगे सामने, ये मस्त लग रहा है एकदम से। और मैं पता क्या सोच रहा हूँ, अभी मैं घास देख रहा हूँ पीली पीली, ये बरसात में अगर हम आएंगे यहाँ पे एकदम हरा होगा ये। क्या बोलते हो, मतलब दोबारा बरसात में आया जाए यहाँ पे ना। हाँ बरसात में मज़ा आएगा यहाँ पे, और ज़्यादा मज़ा आएगा। हर टाइम का अपना अलग। अब मैं नीचे जाना चाह रहा हूँ, वो बहुत दूर है, होगा 500 मीटर 600 मीटर, थोड़ा ज़्यादा हो सकता है। 1 किलोमीटर है क्या? तुंगमापी यंत्र होना चाहिए था यहाँ पे। अरे यहाँ पे मैं देखता हूँ, मैं खुद जब अपनी वीडियो सुन रहा हूँ ना तो बीच बीच में सांस लेना पड़ रहा है, ठीक है, मतलब रेगुलर नहीं बोला जा रहा है। पहले मैंने बहुत सारे वीडियो लोगों के देखे, स्पेशली अपने नीरज भाई के, घुमक्कड़ी जिंदाबाद वाले के, नीरज मुसाफिर, तो वो ऐसे बोलते हैं, मतलब एक शब्द बोला फिर बीच में गैप ले लिया, 2 शब्द बोले फिर, मतलब इस तरीके से। तो मैं ही सोचता था यार ये बंदा रेगुलर क्यों नहीं बोल रहा है मतलब कंटिन्यू क्यों नहीं बोल रहा है। कंटिन्यू बोले तो मतलब जल्दी वो बात ख़त्म होगी, हमें बात को सुनने के लिए थोड़ा वेट करना पड़ता, पूरी बात पूरी होने के लिए लेकिन अभी मुझे समझ में आ रहा है वो जो आधी आधी बात बोली जाती है वो आदत नहीं है वो ये करा देता है, ये स्ट्रेच जो है, जो हम शरीर की जो मेहनत है वो करा देती है। सांस भी लेना है, बात भी करना है। यार एक बात बताऊं, अगर मेरे साथ कोई होता तो मैंने निकल के जाना था यहाँ से, इससे एक बार नीचे उतर गया। अगर मेरा यहाँ से आराम से नीचे जाते और ऐसे ऐसे निकलते, फिर कहीं भी चढ़ते, कोई इशू नहीं है।